ए गाइस व्हाट्सएप है बड़ी बड़ी, हम लोग जा रहे हैं अभी बासनपुर, 7 किलोमीटर है एंड हम लोग कैंपिंग करेंगे और थोड़ा पार्टी और फन है, थोड़ा एंजॉय है, लाइफ है। 2025 का एंडिंग है, थोड़ा लाइफ का लास्ट मोमेंट एंजॉय करना चाहते हैं। कोई स्थिति कुछ नहीं है, लाइफ है, एंजॉय कर। मेरे को वो सब मुझे कुछ नहीं पता, आई डोंट केयर। चलना है मतलब चलना है। अभी हम लोग पहुंच चुके हैं जीरका में, देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। देख सकते हो अभी हम लोग सामान निकाल रहे हैं, यहाँ से पैदल जाना पड़ेगा क्योंकि उधर बाइक नहीं जा सकता। तो दिखाते हैं आपको व्यू। भाई मनोज कैसा है सब बने भाई मजा आ रहा है कि नहीं तुम लोग को? हम लोग तो पहुंचने वाले, अभी छोटा सा झरना है, मेन बात छोटा तो नहीं है, बड़ा है, जाने का रास्ता नहीं, तो आपको दिखाते। अभी हम लोग दूर से आपको व्यू दिखा सकते हैं। दिस चेकआउट तो गाइस देख सकते हो हमारे मनोज भाई कैसे आ रहे हैं और एक भाई सामने से जूता निकाल रहे हैं। इन्हीं कैसे लग रहा है? मस्त मजा आता। इधर कर दो। अपना मनोज भाई कैसे मेहनत कर रहे हैं। कैसा लग रहा है भाई पिकनिक? हाँ भाई पिकनिक बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन क्या करें भाई, पैसा जरूरी नहीं है, इसके लिए बहुत मेहनत चाहिए। मेहनत चाहिए गाइस, बहुत इतना क्या चढ़ाई है। हमारा आदमी इधर जा रहा है, जाने के लिए मेहनत चाहिए भाई, आपको पैसा जरूरी नहीं है। लग रहा है मेहनत बहुत जरूरी है। मेरे दोस्तों लोग कैसे भाई हो? बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया भाई, मजा आ गया भाई। ये हमारे मनोज भाई आज चिकन सब्जी बना रहा है। ये हमारे देव भैया टमाटर काट रहे हैं, ये शेखर खाना बना रहा है। आओ खाओगे? और भाई कैसा लग रहा है यहाँ के? आते टाइम तो फट गया, अभी रात टाइम अच्छा लग रहा है। भाई कुछ कहना चाहेंगे? सब बढ़िया है, बस अभी जो ठंडा पानी इतना है, आई कैन नॉट एक्सप्लेन दैट। आई जस्ट लिव ठंड में हालत खराब है। अच्छा, और भाई आप क्या बोलना चाहोगे? भाई आने के टाइम ऐसा लगेगा ना कि नहीं आना चाहिए, ऐसा करके आने के बाद भाई जन्नत, भाई जन्नत। और फरकास भाई आप क्या कहना चाहोगे? कॉपी करेगा। मुझे तो आके बहुत फीलिंग आ रहा है, मस्त मजा आ रहा है। पहली बार हम लोग झरना में आए हैं और फुल पार्टी कर रहे हैं। तो गाइस आप भी आ सकते हो यहाँ एंजॉय करने के लिए, देख सकते हो बहुत सुंदर व्यू आ रहा है और बहुत सारे लोग आते हैं यहाँ देखने। देख सकते हो आप लोग हमारे भाई लोग, और ये इधर बहुत ही खूबसूरत जगह है।